ऐसे लीडर्स या डायरेक्ट सेलर्स जिन्होंने आरसीएम प्रोडक्ट का इस्तेमाल करा के किसी का बीमारी ठीक कराए हों तो भी हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारा कांटेक्ट नंबर है 7610796972। तो चलिए फिलहाल इस वीडियो को शुरू करते हैं। मेरे एक दोस्त है, उनकी ना S5 खाने से खांसी ठीक हुई है। खांसी ठीक काफी पुरानी खांसी थी। हाँ हाँ। अच्छा अच्छा, कब की खांसी थी? कितने पुरानी थी सर आपकी? एक मिनट बात की सर। अच्छा, हेलो हेलो जी। 2006 से थोड़ा बढ़ता ही गया था। मैंने बहुत इलाज किया था लेकिन वो किसी भी दवाई से ठीक नहीं हुआ। ये S5 और न्यूट्रीचार्ज जो है ये दोनों यूज कर रहा हूँ मैं और काफी रिलैक्स है। अभी नो मतलब है ही नहीं खांसी। अच्छा बिल्कुल। अच्छा, अगर पहले की बात करें तो कैसी खांसी थी? आपको ज्यादा खांसी होती थी क्या? हाँ बिल्कुल, खांसी इतना था कि दम फूलने लगता था खांसते था। अच्छा जी, पहले खांसी ज्यादा थी? बहुत काफी अच्छा, खांस पहले फूलता ज्यादा। था, खांसते बहुत निकलता था, बहुत परेशानी होती थी। अंग्रेजी दवाइयाँ बहुत किया था मैंने, एक्सरा वगैरह किया था, दुनिया भर की कहानी थी। डॉक्टर को 2006 में मैं चुनाव लड़ा था दरअसल में जी? उसमें थोड़ा धूल मिट्टी बहुत गया था। हाँ वो प्रधानी चुनाव में तो हल्का होते उम्र के साथ जो ये बढ़ता गया। अच्छा अच्छा। तो लास्ट में ये प्रोडक्ट मेरे हाथ लगी। RCM से मैं ज्वाइन हूँ। अच्छा अच्छा। तो हालांकि न्यूट्रीचार्ज मैं खाता था इससे पहले ही RCM से ही, लेकिन इसके बावजूद भी ये खांसी नहीं गई थी। लेकिन ये दोनों खाने से ना मेरी खांसी बिल्कुल नहीं। ये फाइल तो मैं पहले से यूज कर रहा था भाई। ये फाइल तो मैंने वो पेपर में पढ़ा था उसमें किया। S5 के लिए पेपर में आया था, उसमें मैंने देखा। फिर मैं जहाँ से RCM से हूँ। ओके, यानी आप तो न्यूट्रीचार्ज जो आप बता रहे हैं, उमेश चंद्र नायक हैं, वो हमारे सीनियर हैं ठीक है RCM का जी। तो उससे ज्वाइन हुआ तो उससे मैंने फोन पे बात की तो उससे लिया था मैंने ये प्रोडक्ट यूज कर रहा हूँ मैं। तो अभी तो बिल्कुल नो मात्र की खांसी नहीं होती है मुझे। अच्छा, तो आपकी पुरानी खांसी चली गई, आप बता रहे हो 2006 से? वो मतलब 14 साल का पुरानी खांसी थी। 14 थी वो ठीक हुई आपकी? हाँ बिल्कुल ठीक हो गई। अच्छा, आप तो कई बार डॉक्टर्स के पास गए होंगे? मेरे दोस्त को होगा भी तो जी। ठीक है। आप तो सर, मैं ये पूछ रहा था, आप तो काफी लोगों को दिखाए भी होंगे। अच्छा सर, आप हैं तो आपने इस्तेमाल कराया उन्हें न्यूट्रीचार्ज पे? हाँ जी सर, मैंने इस्तेमाल कराया था। ये अपने सीनियर का नाम बता रहे थे तो मैं इनका दोस्त हूँ। ओके, ठीक है। चलिए, बहुत बढ़िया जानकारी दी सर। 14 साल पुरानी खांसी का ठीक होना अपने आप में बड़ी बात है। न्यूट्रीचार्ज बता रहे हैं। ओके, थैंक यू सर, थैंक यू सो मच। थैंक यू सर।